दांत। ऐसी माँ होनी चाहिए, कितनी प्यारी माँ है ये। इसे रख देते हैं। तो गाइस वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो गाइस आज बड़ी मुश्किल से 5-6 दिन बाद धूप आ रखी है और यहाँ इनको हो गया है खौ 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 खौ। सबको फैल गया। सबसे पहले सासा को हुआ ये खौ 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 खौ। देखो ये लाइजा कैनल कफ हो गया इनको। इन दो को हो रखा है, अभी धूप में इन दोनों को खोल रखा है। डेजी रुस्तम को भी हो रहा है। ये दोनों बचे हुए हैं अभी इनसे। टॉम और इसको स्टेला को अलग खोल रखा है। तो ये कैसा कर रही है, खौ खौ। नाक में भी उल्टी हो गई। तो दवाई भी दे दी है, लेकिन इनके चला रही है होम्योपैथिक की दवाई। होम्योपैथिक में एक K9 करके आती है और एक BC6 करके। तो लाया भी दिखाता हूँ आपको। ये 2-4 दिन में ठीक हो जाएगा कहते डॉक्टर साहब। चल टॉम और ये स्टेला ठीक है अभी। उन दोनों को अलग खोलना पड़ता। चलो वो चलो तुम मुर्गी रखवाइए। चलो चल ये दोनों सही हैं। चल चलो चल अंदर चल। बैठो तुम लोग वहाँ धूप में, ठीक है। डेजी दोस्तों में खोलते हैं। तुम इधर जाओ। इनसे मुँह ना मिलाएं ये कहीं। टॉम और ये बच्चे हैं अभी देना। इन दोनों को भी हो गया है। आओ अभी डेजी भी करेगी देना। अरे तेरा स्वेटर निकल गया डेजी। डेजी को स्वेटर सही बना देते हैं। तो इसको भी हो रखा है। इसको मुझे बीमार करेगा तू। ये देखो खा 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 खा। देखो 2 दिन हो गए हैं दवाई चलाए हुए। क्या है थोड़ा डेजी में थोड़ा कम तो लग रहा है, रुस्तम में लेकिन खांसी नहीं हो रही है। हाँ ले फिर ये देखो इसके नाक से निकल रहा है, सीखा नहीं है। फिर भी काटने को आ रही है। घूमने की हो रही देखना ये। चलो फिर आओ। ये देखो बीमार हो रखे हो। अबे चलो फिर आज आराम करो, आज कहीं नहीं जाना है। इसको रख देते हैं यहाँ, अभी कहीं नहीं जाना है। चल क्या है, क्यों कर रही है। तो हमको आना है बाहर। तुम दोनों बच्चे हो, बीमार हो जाओगे। यहाँ आओगे तो इनसे तरफ जो सही है वो दोनों उनको उस तरफ कर रखा है। ये भी बीमार हो रखे हैं, ये भी बीमार हो गए। ठंडा लग गया है बिकट। तो अभी वो चले गया, लड्डू भी चले गया था और जो रुस्तम का बेटा आया था वो भी आज गायब हो गए। अब बच्चे हैं मेरे पास, मेरे वाले ही देखो। इतने हैं डॉग्स हैं मेरे पास। 2 ये रे और एक मूफी अंदर होगी। कैनल में पेड़ लाऊंगा अभी, वो हिलने लगेंगे। डेली की आवाज़ देखो तो, आवाज़ नहीं खुल रही किसी की भी। चुप रहा है, खाना थूकते रहो। सबसे सीधा है ये खा। अरे देखो तो डेजी कैसी हो रखी है। अभी मैं बाहर आया, मैंने उसको देखा। ये क्या हो गया लक्की इसको। ये मिट्टी में खेल रही थी, अभी मिट्टी में सो रही थी पूरी। इधर आ डेजी इधर ले पपीता खाई गया। इनके पपीता भी ला रखे हैं। ले पपीता ले जा पूरा। ले पपीता भैया छिलके दे रहा हूँ अभी। अपना हाल दिखा तू। इधर आ अभी सही है तेरा कफ। इधर आ, दवाई देनी है तो अभी लकी दवाई देते हैं इनको अभी। चलो ठीक है। फोन मेरे को दे रखा है। अब हम रुस्तम डेजी को पपीता खिलाते हैं, उसके बाद दवाई खिलाते हैं। तो चलो रुस्तम डेजी नहीं, सबको खिलाएंगे। रुस्तम डेजी थोड़ा खाएंगे। ले डेजी भाड़ा लो। नाक में इसके देख तो जरा सिगान लग रखा है यार। ले डेजी ये 2 हीरो अलग ही हैं, हमको भी 2 बल। अपना ला तू भी ले जा। अबे दांत ला। रुस्तम भाई को तो यहीं भूल गए। दांत तो लगा, बच गया। टॉम आप खिला चुके हैं, अब दवाई खिलाते हैं। इसकी 20-20 बूट डालनी है सबको मुंह में। एक गिन गिन के देनी पड़े। देखो 1 2 3 4 5 6 7। पहला नंबर डेजी का आया। डेजी इधर जल्दी आ इधर। दवाई खाने की बारी है तेरी। चल आ करो, ये फांका से छुटकारा मिलेगा। रुक परेशान हो गई। इधर आ चल। इलेक्ट्रिक ऐसा कर दिया तुमने कम पहले। अरे तुम तो सीधा गए। रुस्तम तो खा लेता है दवाई। आओ आ तेरे लिए नहीं है। बाहर आ चल, बैठ जा। आ गए ना। चलो
गाइस दिन में 3 बार करना। दवाई ववाई खिला दी है अब इनको, लेकिन 20 मिनट के बाद कैप्सूल देने हैं, छोटे छोटे से दे रखे हैं, 6 कैप्सूल सबको देने हैं। अरे हाँ अभी कमरे में जाना है बच्चों के पास। चल चलो वहाँ बात हो, प्लेट में साफ करेगी। चलो चल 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 चलो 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 चलो। आ गई है उसको चल के तेरी माँ थोड़ी ना है वो, मुझे काट रही है तेरे को ये। आजा बेटा आजा फिर आजा। अबे अबे लड़ाई वो भी चढ़ गया। ये देना और आ फिर आ रोजिया और कटना है, जल्दी आ। भागी जा जान जा नहीं आ रही, जल्दी आ, जैसी देने जा, जल्दी आ, मोबिया मुफी जा। मोबिया। अब कटती है वो मना कर रही है, भी चढ़ जा रही है। मैं तो सो गया था, आज पप्पी मंगा रखा था मैंने, शाम हो गई, पप्पी लेने अभी पहुंच जा रही है, गाड़ी आ रही है अभी, थोड़ा वेट करना पड़ेगा। चलो हम पहले पहुंच गए, अभी आ चुका है। अब आपको आगे जाके दिखाते हैं कौन सा है क्या है और हमने किस लिए मंगा रखा है। इसके अंदर दिख रहा होगा नहीं दिखेगा, अभी निकाल के दिखाता हूँ आपको। वैसे ये बच्चा ये मंगाया था हमने, ये छोटा ये भैया के लिए मंगाया था। कैसा लगा बच्चों, कैसा लगा? कैसा लगा? तो इसे रख देते हैं यही मिलना चाह रहा है उससे। गाइस रात हो चुकी है, अभी भी देखो खाई करने में है। डेजी अंदर भी वो करेंगे, दवाई देते हैं। दवाई खिला दी है हमने, चारों को सुला दिया। और कोरा देखो कितना लग गया आज, बहुत ज़्यादा हो गया कोरा दबा के। अब चलते हैं अंदर, आपको मुनमुन के बच्चे दिखाते हैं कितने बड़े हो गए हैं। मुफी कहाँ है तू? अंदर पहुंच गई क्या? अबे अंदर पहुंचे, दूध पिला रही। देखो ऐसी माँ होनी चाहिए, कितनी प्यारी माँ है ये। पिलाओ पिलाओ, आपको इंडिविजुअल दिखाएंगे। अरे एक यहाँ रह गया क्या? 2 हो तुम, 2 लो तू भी जा, पिला मम्मी इसको दूध पिला। खाना कौन खाएगा? देखो खाना भी नहीं खाती है ये, दूध पिलाएगी उसके बाद रात में अपने मन के हिसाब से खाती है। चलो फिर गुड नाइट, बाय, गुड नाइट, बाय। तो गाइस आज का व्लॉग यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर एंड कमेंट।